So I hope you all are doing really well right now and और जो हम पढ़ाई भी कर रहे हैं जो रिविजन से जो पढ़ राइटिंग सीख रहे हैं हम वो प्रैक्टिस भी कर रहे हो आई होप सो यू आर डूइंग ऑल दोस थिंग्स ओके नाउ इट्स टाइम टू मूव फर्दर एंड जंप टू आवर नेक्स्ट लेसन दैट इज लेसन नंबर 2 वर्ड मीनिंग ओके सो विदाउट डिलेइंग एनीथिंग क्विकली टेक आउट योर इंग्लिश टेक्स्ट बुक एंड गेट रेडी विद योर हेडफोन्स फॉर टुडेस क्लास सो स्टूडेंट्स Our main aim of learning today will be learning new words and improving your vocabulary. अब बच्चों vocabulary क्या होता है? शब्द ज्ञान. Okay? आपको नए words का कितना knowledge है? जितना ज़्यादा आप पढ़ोगे, नए words सीखोगे, the more you learn and know about new words, the more your vocabulary will be increasing. So that's what we are going to do today. So take out page number 4 in your textbook. That will be lesson 2 word meanings. Okay, so today we'll be learning 12 new words and with their meanings, and we will also deal and understand how to use these words in your speaking sense. Okay, so we'll today in the textbook, let's see the first word that is accident. तो बहुत common सा word है आप लोग सब सुने हो जानते हो. So what's the meaning given here in the textbook is something. Which happens unexpectedly or unintentionally. Something which happens. Kuch hona. Kaise hona? Unexpectedly. Matlab jiski umeed na ki gayi ho. Unexpected. Jisko humne socha na, expect na kiya ho. Ya phir unintentionally. Yani ki jaanbujh ke na kiya ho. Koi bhi aisa cheez hona jiske bare mein socha na gaya ho ya galti se hui hui cheez use hum accident kehte hain so what's the thing is accident means something which happens unexpectedly or unintentionally my dear case for example a car accident nobody wants a car accident right so what happens if we say that was a car accident so that thing happened unexpectedly nobody knows that accident was about to happen Right? And if you take another example, your pen fall down. Okay, and it broke. Sorry, not the pen. For example, if a jug fall down and it broke. And it was an accident. The jug fall down, it was an accident. So you didn't do that intentionally. That was an unintentional. It fall down by mistake. So it was an unintentional incident, right? So that's why it's also an accident. It's also a kind of example of accident. So accident means something which happens unexpectedly or unintentionally. I am specializing these two words because ye aapke dimag mein aa rahe hain. Anything which happens unexpectedly or unintentionally. So that's what we say accident. ओके समझ में आया इट्स जस्ट अ वेरी सिंपल थिंग जिसकी मीनिंग आपको प्रॉपरली याद करनी है ताकि व्हेन इट कम्स एन एग्जाम यू विल रिमाइंडेड एग्जैक्टली व्हाट द मीनिंग इज ओके नाउ लेट्स सी द नेक्स्ट वर्ड एक्सेप्ट व्हाट्स गिवन हियर टू से यस एक्सेप्ट मींस टू से यस हां भाई अगर आपको कुछ गलती की ओके एंड यू से आई एक्सेप्ट माय मिस्टेक मतलब आप रेडी हो आप यस बोल रहे हो यस मैम आई हैव डन दैट इफ एनीबॉडी आस्क्स यू Is it done by you? And then you'll be saying, yes ma'am, it is done by me. Or else you can also say, I accept my mistake. Okay, so that's the word is accept, to say yes. Okay, now the third word is allowed. Allowed, it's also a very common word. The meaning given here is watchful, to stay alert. For example, a watchman needs to stay alert. क्यों भाई वॉचमैन को अलर्ट क्यों रहना है इसका काम है भाई उसको एकदम निगरानी रखनी है उसको सब तरफ देखना है ही हैज टू बी वॉचफुल उसको सब तरफ देखना है कि कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही कहीं कोई आ तो नहीं रहा कहीं कोई चोर तो नहीं घुस रहा है ही हैज टू बी अवेयर ही हैज टू बी वॉचफुल सो दैट वी कैन से अ वॉचमैन नीड्स टू बी अलर्ट वी कैन इवन से अ वॉचमैन नीड्स टू बी वॉचफुल सो दैट्स व्हाई अलर्ट का मीनिंग क्या होता है वॉचफुल सतर्क रहना एकदम अवेयर रहना जरूरी चीज है Alert means to be watchful. Okay. Now there is a word, fourth word is amazing. Maybe one common word you have already heard these words. Amazing. What's the meaning given here? Is surprising. आप
आपके लिए किसी एक बड़ा सा टेडी बेयर ले आया, आपको नहीं पता था, एंड यू बी सरप्राइज, ऑब्वियसली बड़ा सा टेडी बेयर को ला दिया, सो यू बी सरप्राइज एंड हैप्पी फॉर दैट. सो दैट टाइम यू विल वर्ड दिस अमेजिंग, यू विल बी सेइंग व्हाट एन अमेजिंग गिफ्ट इट इज. अमेजिंग गिफ्ट क्यों बोलेंगे, क्योंकि हम सरप्राइज हो गए, एक सरप्राइजिंग गिफ्ट आपके लिए. सो दैट वुड बी अमेजिंग मीन्स सरप्राइजिंग. कोई भी इंसिडेंट जिस पे आप सरप्राइज हो रहे हो तब आप इस वर्ड को यूज कर सकते हो, दैट इज अमेजिंग. या फिर कुछ बहुत सुंदर सा चीज है तो आप बोल सकते हो आई एम अमेज्ड टू सी दिस, मतलब आपको सरप्राइज हो टू सी दिस व्यू. ओके, सो अमेजिंग मींस सरप्राइजिंग. ओके, नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वर्ड एंबियंस. ये शायद थोड़ा नया वर्ड हो सकता है आपके लिए. एंबियंस मींस सराउंडिंग और एटमॉस्फेयर. तो जैसे कि मेनी गिवन है सराउंडिंग और एटमॉस्फेयर. अच्छा, सराउंडिंग एक कॉमन वर्ड आपने भी सुना होगा. सराउंडिंग आसपास की जगह, एटमॉस्फेयर बायो में ये वर्ड आता है, साइंस में ये वर्ड आता है एटमॉस्फेयर, राइट. तो हमारे आसपास की चीजों को, चीजों नहीं हमारे आसपास की जो सराउंडिंग है या एटमॉस्फेयर है उसको हम क्या बोलेंगे, एंबियंस. अगर आप किसी पार्क में गए, ओके, कोई नया पार्क है और आपको पार्क बहुत सुंदर लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, वहाँ का सराउंडिंग और एटमॉस्फेयर आपको बहुत अच्छा लग रहा है, सो व्हाट यू कैन से इज आई एम लविंग द एंबियंस, आई एम लविंग द एंबियंस ऑफ दिस पार्क, या द एंबियंस ऑफ दिस पार्क इज ब्यूटिफुल, राइट. तो पार्क के सराउंडिंग को, एटमोसफियर को कॉमनली आप क्या ले सकते हो, एंबियंस. पार्क हो, कोई रेस्टोरेंट हो, कोई होटल हो, या कोई डाइनिंग हॉल हो, कोई भी जगह हो, एनीवेयर. तो एनीवेयर सराउंडिंग और एटमोसफियर इज कॉल्ड एज एंबियंस. Spell this with me. AMBIENCE. Ambience. Word से ही clear है. AMBIENCE. कोई word को देखने का आप exactly उसे pronounce कर सकते हो. That is ambience. Okay? In पांच word में now let's give the sixth word analysis. The meaning given here is detailed examination. For example, water is sent to the lab for analysis. A water sample is sent to the lab for analysis. अब हमने एक पानी का सैंपल लैब में भेजा है एनालिसिस के लिए. पानी का सैंपल लैब में क्यों भेजा है, एनालिसिस का मतलब क्या होगा, अगर हमने उसे लैब में भेजा है इसकी जांच करने के लिए, डिटेल एग्जामिनेशन करने के लिए हमने भेजा है कि उसमें क्लोरीन लेवल कितना है, उसमें इम्प्योरिटीज कितने हैं, उसमें जर्म्स है या नहीं. सो ये एक लैब में उसका डिटेल एग्जामिनेशन होगा, डिटेल चेकिंग होगा कि क्या क्या है. तो इस कॉमन डिटेल चेकिंग को हम क्या बोलेंगे, एनालिसिस. सो बहुत सारे जगहों पर जहाँ आपको डिटेल एग्जामिनेशन के बारे में बोला है, देयर यू कैन यूज द वर्ड एनालिसिस. अगर कोई बच्चा है वो किसी भी चीज़ को बहुत अच्छे से देख के बता सकता है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल ये बोर्ड है, ठीक है, एंड आई एम आस्किंग यू टू डू द एनालिसिस ऑफ दिस बोर्ड. सो वन थिंग यू कैन से अबाउट दिस, यू आर रीडिंग वर्ड मीनिंग्स, फोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ कलर चॉक्स आई यूज, ये एक एनालिसिस कर रहा है इस बोर्ड के बारे में, डिटेल में देख रहे हो इसमें क्या क्या दिया है, इसमें 12 वर्ड मीनिंग्स हैं, ओके, इसमें ये क्लास का स्टडी है. तो इस अकेले बोर्ड को देख के आप बहुत सारी चीजें इसके बारे में बता सकते हो. सो दैट्स व्हाट यू आर डूइंग एनालिसिस, व्हेन यू आर चेकिंग आउट द थिंग, व्हेन यू आर डूइंग डिटेल्ड एग्जामिनेशन ऑफ समथिंग, दैट्स व्हेन यू कॉल दिस एनालिसिस. सो व्हाट एनालिसिस मींस, डिटेल्ड एग्जामिनेशन. दीज आर वेरी रेगुलर वर्ड्स व्हिच यू कैन यूज इन योर डेली स्पीकिंग ऑफ इंग्लिश. ओके, सो दीज आर द सिक्स वर्ड्स. आई होप यू अंडरस्टैंड वेरी वेल. एक्सीडेंट, something which happens unexpectedly or unintentionally, accept करना, ready करना, या कोई कुछ gift भी दे रहा है, I accept this, I accept your gift, मतलब आप उसे हाँ बोल रहे हो, okay? alert means watchful, amazing, that would be surprising, ambience, surrounding or atmosphere. I told you ambience हमारे आसपास की surrounding को हम ambience बोलते हैं. करेंगे अपने ही सराउंडिंग को नहीं, कहीं भी जगह जा रहे हो तो उसकी सराउंडिंग को आप बताना चाह रहे हो, यू कैन यूज दिस वर्ड एंबियंस. एंड नेक्स्ट कम्स एनालिसिस. एनालिसिस थोड़े से डिटेल एग्जामिनेशन, एकदम जांच रहे हो किसी चीज को, तो यू कैन यूज द वर्ड एनालिसिस. ओके माय डियर स्टूडेंट्स,
नाम यू बी डेड विद सिक्स वर्ड्स. अब डीप ब्रीदिंग करो, रिलैक्स हो जाओ और फिर हम देखते हैं नेक्स्ट 12 वर्ड्स. और ये 12 वर्ड्स ना बहुत सिंगल वर्ड के मीनिंग है, जबकि इतने मेमोराइज करते हैं. सो द नेक्स्ट वर्ड इज एंग्जाइटी. आई डोंट नो वेदर यू हैव हर्ड दिस वर्ड और नॉट, बट यू मस्ट नो अबाउट दिस वर्ड. एंग्जाइटी मीन्स अ फीलिंग ऑफ वरी और अनइजीनेस. रीड दिस केयरफुली. अ फीलिंग, ये क्या है? एक फीलिंग है, फीलिंग ऑफ वरी. वरी मतलब क्या होता है? परेशान होना, है ना. वरी मीन्स टू बी वरीड अबाउट समथिंग. और अनदर मीनिंग इज गिवन अनइजी. इजी मतलब एकदम रिलैक्स, काम. अनइजी मतलब डिस्टर्ब, काम नहीं, परेशान है, सोच रहे हैं. जब ऐसा टाइप का सिचुएशन आता है, तो बहुत ज़्यादा परेशान हो, समझ नहीं पा रहे हो क्या करना है क्या नहीं करना है, एट दैट टाइम दैट पर्टिकुलर फीलिंग, उस पर्टिकुलर इमोशन को हम क्या कहेंगे? एंग्जाइटी. दिस इज अ काइंड ऑफ मेंटल डिसऑर्डर, नॉट मेंटल डिसऑर्डर बट ऑल्सो अ फीलिंग वेर आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो चीज़ों को लेकर, एंड यू आर नॉट एबल टू डू द थिंग्स इन अ प्रॉपर वे. देन दैट टाइम यू स्टेट दैट कंडीशन और स्टेट दैट फीलिंग अस anxiety. Okay students, what is this? Anxiety. Spell this. Anxiety. Okay. Now let's see the next word. Astonished. Astonished का meaning भी यहाँ पे है surprise. अगर आपको ध्यान होगा हमने एक और word पढ़ा है. What is that? Amazing. Amazing का मतलब हो गया surprising. Similarly, astonished का मतलब हो गया surprise. सेम चीज है. अगर इस चीज को देख के आप शॉक हो रहे हो, बहुत ज्यादा खुश हो रहे हो, यू कैन यूज द सेम वर्ड एस्टोनिश्ड. जैसे कोई भी किसी भी चीज के आपको बारे में आपको रिमार्क करना है या रिव्यू देना है, कोई भी चीज है जो आपको बहुत पसंद आई है, बहुत सुंदर लग रहा है, तो आप उस वक्त उसे एस्टोनिश्ड, मतलब आपको शॉक, सरप्राइज हो किसी चीज को देख के, वाह ऐसा भी हो सकता है, ऐसे भी क्या कर सकता है क्या. तो एक ऐसा क्रिएटिव थॉट कभी आ रहा है, सरप्राइज हो जा रहे हो, आप लोग दो वर्ड यूज कर सकते हो. एक है astonished, okay? और एक और वर्ड है amazing. So, see students, आपने एक ही meaning के similar meanings के दो-दो वर्ड सुने थे. Surprise, ये वर्ड आपको पढ़ के जानते हो. एक और वर्ड क्या हो गया? Amazing. एक और वर्ड हो गया astonished. See, this is what I was saying in the beginning. Vocabulary बढ़ना. Vocabulary ऐसे ही बढ़ती है जब आप नए-नए वर्ड सीखते हो. Okay students? चल, आप देखते हैं next word. The word nine, attitude. She has an attitude. ऐसे words हम लोग बोलते हैं, ऐसे statements बोलते हैं ना हम लोग. तो attitude क्या है? Means opinion or state of mind. इसका मैं particularly आपको बताती हूँ, state of mind से related मैं बताती हूँ. State of mind हर किसी का अलग अलग हो सकता है. कोई बहुत शांत स्वभाव का होता है, कोई बहुत गुस्से वाला होता है, कोई बहुत चिड़चिड़ा रहता है. ये अलग अलग स्टेट ऑफ माइंड है, सबका स्टेट ऑफ माइंड अलग अलग है, तो इसी कारण सबका एटीट्यूड भी अलग होता है. किसी को हम कहते हैं शी इज अ गुड, शी इज अ गर्ल विद गुड एटीट्यूड. यू हैव लॉट ऑफ एटीट्यूड प्रॉब्लम. एटीट्यूड प्रॉब्लम है मतलब बैड एटीट्यूड हो गया, राइट. सो दैट्स व्हाई वी से एटीट्यूड स्टेट ऑफ माइंड. पर्सन टू पर्सन उनका बिहेवियर अलग अलग होता है, तो उन बिहेवियर को या उस स्टेट ऑफ माइंड को हम क्या कहेंगे? कॉमन वर्ड एटीट्यूड. अब वो एटीट्यूड अच्छा भी हो सकता है, एटीट्यूड बुरा भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, पागल भी हो सकता है, इट कैन बी एनी. सो एटीट्यूड मीन्स स्टेट ऑफ माइंड और इवन वन मोर मीनिंग इज गिवन या ओपिनियन. ओके, नाउ लेट्स सी द नेक्स्ट वर्ड, दैट इज अवेलेबल. अवेलेबल फ्रूट्स आर नॉट अवेलेबल इन द मार्केट. नॉट अवेलेबल इन द मार्केट मतलब क्या? मार्केट में नहीं मिलेगा, है ही नहीं मार्केट में, तो हम सोचेगा नहीं मिलेगा. सो सी द अवेलेबल का मतलब हुआ मिलना, आपको मिल जा रहा है. तो टू मीनिंग्स क्या मिलेंगे? प्रेजेंट टू गेट इजी. अब जैसे मान लो आम का सीजन है, ओके मैंगो सीजन इज हियर, एंड योर पेरेंट्स विल बी सेइंग दैट मैंगोज आर अवेलेबल इन मार्केट. मतलब मैंगोज मार्केट में प्रेजेंट है. सो यू विल बी सेइंग mangoes are available in the market. या कोई भी चीज़ अवेलेबल है, यू विल गेट इट ईजीली. आपको आराम से आसानी से मिल जाएगा कोई भी चीज़ कहीं पर अवेलेबल है तो. सो टू गेट ईजीली. एक और एग्जाम्पल देती हूँ. समोसा इज अवेलेबल इन कैंटीन. मतलब क्या हुआ? कैंटीन में समोसा है,
है कि नहीं, समोसा हो या चिप्स कुरकुरे व्हाट एवर स्नैक्स इज मिलेगी, बट इट्स अवेलेबल इज व्हाट ही मीनिंग ऑफ समथिंग. अवेलेबल मींस प्रेजेंट, इट्स देयर, इट्स प्रेजेंट देयर. अनदर मीनिंग व्हिच इज देयर टू गेट इजीली. ओके, नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वर्ड, अडैप्ट. दैट्स मीनिंग टू बिकम सूटेबल. अब देखो, जैसे मान लो अभी आप लोग क्लास 4 से 5th में आए, अभी तक आप लोग क्लासरूम में बैठ के पढ़ते थे, अब आप लोग घर में बैठ के पढ़ रहे हो. चेंज हुआ माहौल, थोड़ा सा बदला. नाउ यू विल सी, यू विल यूज दैट वर्ड, आई एम अडैप्टिंग दिस वे, और यू अडैप्ट दिस वे ऑफ लर्निंग. वीडियो से पढ़ने की इस लर्निंग को आप अडैप्ट करो. टू बिकम सूटेबल मतलब उसका आदत आप बना लो करने का. जब भी कोई न्यू चेंज होता है और उस हैबिट को आप अपना लेते हो तो उसे हम अडैप्ट करेंगे. ठीक है, ये चेंज हुआ. पहली बात तो एक न्यू इंग्लिश टीचर है, ठीक है, इस चीज को आप अडैप्ट कर रहे हो कि ठीक है न्यू टीचर है, हमको उनके साथ पढ़ना है. सो यू आर बिकमिंग सूटेबल ऑफ लर्निंग फ्रॉम मी. अब एक नया टीचिंग मेथड आ रहा है, पहले क्लास में बैठ के पढ़ते थे, अब वीडियो से पढ़ रहे हो. तो नाउ यू आर अडैप्टिंग दिस मेथड ऑफ लर्निंग, यू अडैप्टिंग दिस मेथड ऑफ लर्निंग थ्रू मोबाइल, ओके, लर्निंग थ्रू वीडियो. सो यू आर बिकमिंग सूटेबल फॉर लर्निंग थ्रू मोबाइल. ओके, सो अडैप्ट का मतलब क्या हुआ, टू बिकम सूटेबल, उसको अपना लेना, उसको एक्सेप्ट कर लेना कि अडैप्ट हो जाएगा सिचुएशन को लेकर, आप सूटेबल हो जाओ. ओके स्टूडेंट्स, सो अडैप्ट का मतलब क्या हुआ, टू बिकम सूटेबल. ओके, टू बिकम सूटेबल. तो ऐसे ही करते करते हम फाइनली अपने 12th वर्ड पर पहुंच गए हैं. यस, सो दैट्स अवॉइड. अवॉइड व्हाट्स गिवन हियर, कीप अवे. आप लोग मुझे कैसे अवॉइड कर सकते हो, मोबाइल को दूर रखते. ओके, बट आई वोंट लेट यू डू दैट. सो अवॉइड का मतलब क्या हुआ, कीप अवे. कई बार होता है ना, हमें कोई कोई पसंद नहीं आता, फॉर एग्जाम्पल जंक फूड इज नॉट गुड फॉर यू. सो व्हाट वी विल बी सेइंग, अवॉइड ईटिंग जंक फूड. अवॉइड ईटिंग जंक फूड. अवॉइड का मतलब क्या हुआ, कीप अवे, मतलब जंक फूड खाने से दूर रहो, है ना, कीप अवे, कीप दिस जंक फूड्स अवे. सो अवॉइड का मतलब क्या हुआ, कीप अवे. सो व्हाट आर दी रीजंस इन अस अगेन, एंजाइटी. व्हाट्स एंजाइटी, एंजाइटी इज अ फीलिंग, फीलिंग ऑफ वरी और अनइजीनेस. एस्टोनिश, सेम मीनिंग, सरप्राइज्ड. एटीट्यूड, व्हाट इज एटीट्यूड, ओपिनियन और स्टेट ऑफ माइंड. अवेलेबल, प्रेजेंट और गेट इजीली. अडैप्ट, दैट इज टू बिकम सूटेबल, से अपना लेना. अवॉइड, टू कीप अवे, दूर रहना, अवॉइड करना है चीजों को, बुरी आदतों को अवॉइड करना. अवॉइड स्लीपिंग लेट रहना. सो चीजों को जब दूर रखते हैं, किसी हैबिट्स को दूर रखते हैं, व्हाट वी से दैट, कीप अवे. सो माय डियर स्टूडेंट्स, विद दिस वी कंप्लीटेड 12 वर्ड्स. लेट्स टेक देम वंस अगेन. एक्सीडेंट, एक्सेप्ट, अलर्ट, अमेजिंग, एम्बियंस, एनालिसिस, एंजाइटी, ये साथ साथ बोलो तो आपको प्रोनाउंसिएशन भी समझ में आएगी. एस्टोनिश्ड, एटीट्यूड, अवेलेबल, अडैप्ट एंड अवॉइड. सो स्टूडेंट्स, ये 12 वर्ड्स थे जो मैंने आप लोगों को समझाया, वर्ड्स विद मीनिंग, एंड यू ऑल्सो लर्न हाउ टू यूज दिस वर्ड्स पर्टिकुलरली इन मेकिंग सेंटेंसेस, और हाउ यू कैन यूज दिस वर्ड्स इन योर डे टू डे स्पीकिंग ऑफ योर लैंग्वेज. सो डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू अंडरस्टूड एवरीथिंग, एंड यू बी गेटिंग अ होमवर्क एट द एंड ऑफ दिस वीडियो फॉर प्रैक्टिसिंग दिस वर्ड्स. सो बाय दैट टाइम आई विल बी कमिंग अगेन विद अ न्यू वीडियो इन योर नेक्स्ट क्लास. टिल देन टेक केयर, गुड बाय.